वेलकम बैक टेक लाइफ पीके। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे जो इस्त्री है इसे हम किस तरह रिपेयर करते हैं और इसे किस तरह आप आसानी से घर में ठीक कर सकते हैं। अगर आपकी इस्त्री ख़राब हो जाए तो आप आसानी से घर में इसे ठीक कर सकते हैं। तो ये मेरे पास एक इस्त्री है, इसे हम सबसे पहले चेक करते हैं ये चल क्यों नहीं रही, और आप दोस्तों को इस मुकम्मल वीडियो में बताएंगे कि इस्त्री किस तरह सेट करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल आइकन को क्लिक कर दें। तो दोस्तों, इससे पहले मैं इस्त्री पर एक पहले भी वीडियो बना चुका हूं, आप वो भी देख सकते हैं। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा। तो चले दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसे सीरीज़ बोर्ड की मदद से सीरीज़ लैंप पर मैं इसे चेक कर लेता हूँ। तो जी दोस्तों, ये मैंने सीरीज लैंप पर इसे सप्लाई को लगा दिया है। तो ये इसका जो बल्ब है वो रोशन नहीं हुआ। तो अब हम इसे बैक से कनेक्शन इसके देखते हैं और ये कवर इसका उतारते हैं। तो जी दोस्तों, जो वायर है वो उतार ली है। तो मैं सबसे पहले इस वायर को चेक करता हूँ आया कि हमारी जो ये वायर है वो ठीक है या नहीं। अक्सर कभी कभार जो वायर है हमारी वायर ओपन हो जाती है तो आगे इस्त्री में सप्लाई नहीं जाती, तो इस्त्री इस तरह चलते नहीं। तो मैं सबसे पहले इसे सीरीज़ बोर्ड की मदद से चेक कर लेता हूँ। अगर ये हमारी वायर ठीक होगी तो हमारा जो बल्ब है सीरीज़ लैंप है वो रोशन हो जाएगा। अगर ये वायर ओपन होगी तो हमारा जो बल्ब है वो रोशन नहीं होगा। तो मैं इसे एक साइड पे क्लोज़ कर लूँगा। इस तरह शॉर्ट कर लेना है। तो दूसरी साइड से मैं सप्लाई पर लगाऊंगा सीरीज़ लैंप पे। अगर बल्ब रोशन हुआ तो ये मेरी जो वायर है इस्त्री की ठीक होगी। अगर ना हुआ तो वायर में मसला होगा। तो मैं इसे सीरीज़ लैंप पर चेक कर लेता हूँ। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो इसकी वायर है वो बिल्कुल ठीक है। इस वायर में कोई भी मसला नहीं। इस्त्री की जो तार है वो बिल्कुल ठीक है। तो अब हम इस्त्री को चेक करते हैं। तो दोस्तों, इस टेस्टिंग लीड की मदद से आप इसे इस्त्री के जो पॉइंट हैं बैक साइड पे कनेक्शन है उस कनेक्शन पर हम चेक करेंगे। तो सीरीज़ बोर्ड पे मैंने इस वायर को लगा लिया है। तो अब इसके जो बैक साइड पे कनेक्शन है उधर से हम चेक करेंगे कि हमारी जो ये इस्त्री है वो ठीक है या नहीं। तो चेक करने के लिए आप देख सकते हैं हमारी जो मेन वायर है जो 220 की वो एक इस पॉइंट पे लगती है साइड वाले पॉइंट पे, और दूसरी इधर साइड वाले पॉइंट पे लगती है। तो फिर देख ले आप, जो हमारी 220 वायर है तो एक इस पॉइंट पे लगती है और दूसरी इस पॉइंट पे। तो बल्ब के कनेक्शन आप देख सकते हैं, एक दरमियान में लगता है और दूसरा इस साइड वाले में। तो इस तरह आपके इस्त्री के कनेक्शन होते हैं। आपने जो इस बात का लाजमी ख्याल रखना है जो आपकी 220 वायर है वो साइड वाले पॉइंटों पे लगती है। तो मैं इसे सबसे पहले चेक कर लेता हूँ। तो जी दोस्तों, सप्लाई जो मैंने लगा ली है। तो जैसे ही मैं इधर स्पीड को कम ज़्यादा करता हूँ जो मेरी इस्त्री है वो बंद नहीं होती। बल्ब को बंद होना चाहिए। तो मैं बंद करता हूँ तो ये फिर भी रोशन हो रहा है बल्ब। तो यानी कि इसे बंद होना चाहिए।
तो इसका मतलब है कि ये जो इस्त्री है वो अंदर से है जो वो डायरेक्ट हुई है। तो हम इसे खोलेंगे और अंदर से इसे सेट करेंगे। इसका जो वेट है वो भी हम उतार लेंगे। तो ये देख सकते हैं, ये भी इसका जो इंसुलेटर है वो भी उतरा हुआ है। तो हम इस जो इसका पॉइंट है इसे हम उतारेंगे और इसे मुकम्मल को साफ़ करेंगे और इसे साफ़ करके इन पॉइंटों को, जो इधर पॉइंट मिलते हैं आपस में, इन्हें हम साफ़ करके दोबारा लगाएंगे और चेक करेंगे। देख सकते हैं ये कितनी इसमें डस्ट वगैरह अंदर है। तो इसे मुकम्मल तौर पर हम साफ़ करेंगे और इन पॉइंटों को उतारेंगे। उतार कर हम जो ये वाले पॉइंट हैं जो आपस में मिलते हैं, इन्हें भी हम साफ़ करेंगे और इस पॉइंट को भी हम, जो इंसुलेटर है इसका, वो इधर लगाएंगे। तो जी दोस्तों, इसकी जो थर्मोस्टेट है वो उतर गई है। तो आप देख सकते हैं वो इसके जो थर्मोस्टेट के पॉइंट हैं वो बिल्कुल ठीक है, देखने में ठीक लग रहे हैं। तो हम इसे चेंज नहीं करेंगे, तो हम इसे ही दोबारा साफ़ करके लगाएंगे और उम्मीद है कि ये ठीक हो जाएंगे और चल जाएंगे। तो इसके अलावा हम इसकी जो सफाई करेंगे और सफाई करके इसे दोबारा चेक करेंगे इसकी क्या वर्किंग है। तो इस तरह दोस्तों आपने एक साइड से आपने इन पॉइंट को खोल लेना है। तो एक साइड आपने लगी रहने देनी है और दूसरी साइड को आपने खोल देना है। तो इसके जो आप पॉइंट देख सकते हैं वो ब्लैक ब्लैक से हुए हैं, अगर आपको नज़र आ रहे हो तो इधर से आप देख सकते हैं। तो इधर से आप देख सकते हैं इसके पॉइंट है वो जले हुए हैं। तो हम इसे साफ़ करेंगे और इसे दोबारा साफ़ करके लगाएंगे है। तो एक साइड आपने लगी रहने देनी है और दूसरी साइड को आपने खोल देना है। तो इसके जो आप पॉइंट देख सकते हैं वो ब्लैक ब्लैक से हुए हैं, अगर आपको नज़र आ रहे हो तो इधर से आप देख सकते हैं। तो इधर से आप देख सकते हैं इसके पॉइंट है वो जले हुए हैं। तो हम इसे साफ़ करेंगे और इसे दोबारा साफ़ करके लगाएंगे। तो जी दोस्तों, अगर साफ़ करने के लिए आपके पास रेगमार ना हो तो आप इसका वेट लेकर इसके ऊपर इसे साफ़ कर सकते हैं। तो मैं यही अमल करूँगा, इस वेट की मदद से साफ़ करते हैं हम। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी वेट की मदद से कितने अच्छे साफ़ हो गए हैं। तो इसी तरह हम दूसरा भी साफ़ कर लेंगे। तो अगर आपके पास रेगमार अवेलेबल ना हो तो आप इसे इस तरह साफ़ कर सकते हैं। दोस्तों मैंने थर्मोस्टेट है उसे साफ़ कर लिया है, इसके पॉइंट भी बिल्कुल साफ़ कर लिए हैं। आप देख सकते हैं इसके पॉइंट बिल्कुल साफ़ हैं और मैंने इसे
टाइट कर दिया है। इसके एक ये वाला स्क्रू है और एक ये अंदर वाला स्क्रू है। इन स्क्रू को आपने अच्छे तरीके से टाइट करना है, जो कि ये थर्मोस्टेट के स्क्रू हैं आप। तो जी दोस्तों, सीरीज़ बोर्ड पे वायर को लगा लिया है। तो जैसे मैं थर्मोस्टेट के इस पॉइंट को नीचे करूँगा तो मेरा जो थर्मोस्टेट के पॉइंट आपस में मिलेंगे इधर से, और जो बल्ब है रोशन हो जाएगा। तो मैं इसे दबा लेता हूँ नीचे। तो जैसे मैंने इसे नीचे किया, इसके पॉइंट आपस में मिल गए और आप देख सकते हैं इसके पॉइंट बिल्कुल ठीक हैं। तो अब हम इसे फिट करेंगे और इसे चलाकर चेक करेंगे, आप दोस्तों को बताएंगे। तो फिट करने से पहले आपका जो वेट है सबसे पहले लगेगा। इसके वेट को लगा लेते हैं। वेट को लगाते वक्त आपने इस बात का लाजमी ख्याल रखना है, जो आपकी थर्मोस्टेट की ये पतरी है इधर से ना आपस में वेट के साथ लगे। अगर ये पतरी वेट के साथ लगेगी तो हमारी जो इस्त्री है वो शार्ट हो जाएगी। तो आपने इसमें गैप रखना है। तो आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारा गैप है। तो मैं इसे अब टाइट करता हूँ। तो जी दोस्तों, इसका जो वेट है वो बिल्कुल टाइट हो चुका है। तो अब हम इस वायर को सबसे पहले लगाएंगे। इधर वायर को रख लेना है, और वायर को रखने के बाद आपने जो इसकी ये स्टील की कश्ती है आपने इधर से गुजार कर इसे इस तरह रख लेना है ऊपर। आपने इस पॉइंट से नहीं गुजारना, आपने दूसरे पॉइंट से गुजारना है। तो अब हम इसकी जो मुट्ठी है वो लगाते हैं। मुट्ठी को लगाते वक्त आपने कोशिश करनी है जो इसकी जो ये वायर का सिरा है इसके अंदर इस जगह पर जाना चाहिए। तो इस बात का आपने लाजमी ख्याल रखना है। अक्सर जो आपकी वायर है बाहर भी रह जाती है। तो आपने कोशिश करनी है इस तरीके से आपने इसे अंदर कर लेना है। तो इस तरह जो इसकी मुट्ठी है वो आसानी से लग जाती है। तो अब इसके हम जो हैं स्क्रू लगा लेते हैं। तो जी दोस्तों, इसके स्क्रू हैं वो टाइट हो चुके हैं। तो अब हम सीरीज़ बोर्ड की मदद से इसे चेक करते हैं। तो जी दोस्तों, जैसे मैंने सप्लाई लगाई तो आप देख सकते हैं जो बल्ब है वो परमानेंट रोशन हो रहा है, इधर से कंट्रोल नहीं हो रहा। तो अब जो इसकी एडजस्टमेंट है अंदर से हम करेंगे। तो आपने इसे एडजस्टमेंट को करने के लिए जो इसका स्क्रू है वो क्लॉकवाइज आपने घुमाना है। तो इस तरह आपकी जो स्पीड है वो कम होती जाएगी। तो मैं इसे क्लॉकवाइज घुमाता हूँ। स्पीड है वो सेट हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं ये स्पीड है मेरी इधर से चल रही है और बिल्कुल आगे से जा रही है, ठीक है। और जैसे मैं पीछे करता हूँ इधर बंद हो जाती है। तो इधर से आपकी जो स्पीड है वो 1 नंबर से वो आपकी मैक्सिमम स्पीड स्टार्ट होती है। तो इस स्क्रू को खोलने से आपकी जो स्पीड है वो बढ़ती है, और इस स्क्रू को खोलने से आपकी जो स्पीड है वो बढ़ती है, और इस स्क्रू को टाइट करने से आपकी जो स्पीड है वो कम होती जाती है। तो इस तरह इसकी जो स्पीड है वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो अब हम इसके कनेक्शन करेंगे और इसे बंद करके फाइनली इसकी चेकिंग करेंगे। तो जी दोस्तों, इस तरीके के जो कनेक्शन है हो चुके हैं। फेज़ वायर को मैंने इस बाहर वाले पॉइंट पर लगाया है और न्यूट्रल वायर को इस बाहर वाले पॉइंट पर लगाया है। जो बल्ब के कनेक्शन है वो एक को मैंने दरमियान में लगा दिया है और दूसरी को न्यूट्रल के साथ लगा दिया है। तो इस तरह जो इस तरीके के कनेक्शन हैं वो आपके हो जाएंगे। तो अब हम इसे बैक कवर को बंद करके और इसे चेक करते हैं। इसके जो इस तरीके कनेक्शन है वो हो चुके हैं, तो इसे फिट भी हो चुकी है। तो अब हम इसे चेक करते हैं। तो मैं इसे सीरीज़ पे सबसे पहले लगा लेता हूँ। तो बिल्कुल ठीक है और शॉर्ट भी नहीं है। हाथ में लगा रहा हूँ तो मुझे शॉर्ट नहीं पड़ रही। तो ये बिल्कुल ठीक है। तो अब हम इसे डायरेक्ट लगा कर चेक करते हैं। तो जी दोस्तों, सप्लाई को लगा लिया है
तो अब हम इसे चेक करते हैं चलाकर। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो मेरी लाइट है वो भी बल रही है और ये गर्म भी हो रही है। तो इसकी स्पीड भी बिल्कुल ठीक है।